जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल दावन इन्फॉर्मेशन में। तो साथियों, मेरे पास बहुत कमेंट आए थे इस बार कि सर टाइपिंग को लेके कुछ बताइए। तो साथियों, आज बात कर लेते हैं बीएसएफ एचसीएम की जो अपनी टाइपिंग होगी उसमें आपकी स्पीड क्या रहेगी, छूट कितनी रहेगी, 5% रहेगी, उससे ज़्यादा रहेगी, उससे कम रहेगी, और आपकी स्पीड कैसे निकाली जाती है, आपको कीबोर्ड कैसा मिलेगा, आपका जो मॉनिटर होगा वो कैसा होगा, कहीं वो मॉनिटर आपका लैग तो नहीं करता है, आपको एनवायरनमेंट कैसे मिलेगा, आपको चेयर कैसी मिलेगी, आज इस सभी का आज इस वीडियो में अच्छे से बात करेंगे। और जो भी आपके डाउट होंगे आशा करता हूं कि वो सभी इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो साथियों, आज शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का। तो देखिए साथियों, बीएसएफ एचसीएम की जो आपकी टाइपिंग है उसमें आपकी 35 की स्पीड मांगी गई है और टाइमिंग होगा आपका 10 मिनट। 35 की स्पीड मतलब कि आपको 10 मिनट में 350 वर्ड लिखने हैं, 350 वर्ड एकदम करेक्ट। अब इसके बाद क्या होता है कि आप इसमें बोलोगे सर कुछ छूट होती है क्या। हाँ साथियों, इसमें 5% की आपकी छूट होती है। अब बात करते हैं मेन टॉपिक की, जिसके ऊपर बहुत से, मेरे को भी जब फर्स्ट फर्स्ट टाइम मेरा था तो मेरे को भी बहुत कन्फ्यूजन था कि ये 5% होता है, वो कैसे 5% की छूट कैसे होती है। क्या हम 350 वर्ड लिख रहे हैं उसी में आपकी 5% की छूट है, या फिर आपको 5% जो गलत हो गया उसके लिए अलग से लिखना पड़ेगा। तो देखिए साथियों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जैसे आपने 10 मिनट में 350 वर्ड लिखे हैं तो आप पास हैं। बट किसी के भी एक भी वर्ड गलत हो गया है तो आपकी स्पीड, आपकी जो लिखा है आपने 350 वर्ड जिसमें से एक गलत हो गया है, तो अब आपके वर्ड ओनली ओनली 349 माने जाएंगे और उसमें आपकी स्पीड आएगी 34.9 और आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। आप 35 के क्राइटेरिया को पार नहीं किया आपने, मतलब आपकी स्पीड 35 नहीं आई है, तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो फिर आप बोलोगे सर जो ये 5% छूट दे रहा है वो क्या है फिर। साथियों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, वो 5% उसकी छूट है कि आपका जो भी, जैसे जैसे आपकी स्पीड 40 आई तो उसका 5% होता है 20 वर्ड, मतलब 20 वर्ड आपका गलत हुआ है, वो टाइपिंग में काउंट नहीं होगा। बट आपको पेनल्टी नहीं लगेगी। अगर आपके 5% से ज़्यादा गलती होती है तो पेनल्टी लग जाएगी। पेनल्टी मतलब आप डायरेक्टली समझ ली, एक अक्षर जैसे आपका 400 वर्ड टाइप किया आपने 10 मिनट में तो आपकी 20 गलती माफ है। 20 गलती माफ, अगर आपने 21वीं गलती कर दी तो देखो पूरा एकदम अच्छे से समझते हैं। जैसे 400 वर्ड टाइप की, उसमें से आपने 20 वर्ड गलती कर सकते थे, मान लिया आपने 20 ही गलत किए, तो आपके अब वर्ड कितने बचे, 380। तो 380 में आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी आई, 38। ये आपकी नेट स्पीड रहेगी 300, आपकी 380 पे ही निकलेगी और आपकी स्पीड रहेगी 38। बट आपने अगर 20 से 21वां वर्ड गलती कर दिया तो देखिए अब आपके वर्ड कितने बचे, आपके वर्ड बचे 379। तो आपकी स्पीड निकल के आई, आप सोचोगे मेरी स्पीड निकल गई 37.9, आप पास हो गए। नहीं साथियों, अब आपकी स्पीड निकल के आएगी 36.9। हाँ साथियों, यही है आपका 5% से एक भी गलती अधिक चली जाती है तो आपके 10 वर्ड घट जाते हैं। 10 वर्ड जो आपने लिखा है मतलब कि आपकी डायरेक्टली एक एक जो आपकी स्पीड होगी वो कम हो जाएगी। इसी प्रकार से आपने कम लिखते गए, आपने 2 गलती हो गई तो आपकी स्पीड आ जाएगी अब 35.9, और तीसरी गलती और हो गई तो आपको पता है फिर आपकी स्पीड कितनी आएगी, वो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो मेरे को लगता है कि आपको ये स्पीड जो भी आप निकालते हैं कैसे निकालते हैं और कितनी स्पीड चाहिए इसका डाउट आपको क्लियर हो गया होगा। तो साथियों, एक चीज़ और मैं आपको बारीकी से बता देना चाहता हूँ कि जो आपकी टाइपिंग होती है वो, उसमें आपको कोई ऐसा हार्ड कीबोर्ड नहीं दिया जाता है। आपको कीबोर्ड बहुत ही अच्छा अच्छा क्वालिटी का कीबोर्ड मिलेगा, और आपका जो पीसी भी होगा वो ऐसा नहीं कि लैग कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं होगा साथियों। आपका पीसी एकदम अच्छा होगा, आपका जो कीबोर्ड होगा वो एकदम बढ़िया कीबोर्ड होगा, आपको बैठने की जो आपका एनवायरनमेंट रहेगा वो एकदम बढ़िया रहेगा साथियों। उसकी आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, वो एकदम परफेक्ट मिलेगा आपको। आपको सिर्फ ध्यान देना है अपनी टाइपिंग में, आपकी जहाँ पे गलती हो रही है उन गलतियों को सुधारना है। मैंने अपने साथियों को देखा था कि उनकी टाइपिंग स्पीड 55+ और वो भी एक्यूरेसी 99 की एक्यूरेसी के साथ आ रही थी, बट फिर भी वो क्वालिफाई नहीं कर पाए सीआरपीएफ एचसीएम की टाइपिंग।
तो साथियों ये खेल है, इसको बहुत उसके लिए आपको अभी से प्रिपेयर होना पड़ेगा और बहुत अच्छे से प्रिपेयर होना पड़ेगा। आपको टाइपिंग स्पीड भी और उसके साथ मेंटली भी बहुत अच्छे से प्रिपेयर रहना होगा कि कोई नहीं, हाँ मैं कर सकता हूँ टाइपिंग। तो साथियों मेरे को लगता है कि आपका जो भी डाउट था वो इस वीडियो में क्लियर हो गया होगा, और भी अगर आप किसी का भी डाउट रह गया है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख देना। आपका भाई, आपका दोस्त, उसका आंसर जरूर मिलेगा आपको, और बहुत जल्द मिलेगा। तो साथियों कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और आपको कहाँ तक आपको ये वीडियो अच्छी लगी और कितनी आपके काम आई है। और साथियों आप कमेंट किया करें, जिससे कि आप रिस्पॉन्स दिया करें, जिससे कि मेरे को पता चले कि हाँ वीडियो कैसी जा रही है, कैसी नहीं जा रही है, क्या और आपका डाउट है जो मैं क्लियर कर सकता हूँ। तो साथियों अगर आपको वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी है तो कमेंट कीजिए, और जो भी आपके डाउट हैं उनको कमेंट में लिखिए। आपका दोस्त, आपका भाई जरूर इन जो भी आपके डाउट रहेंगे उन पे वीडियो लेके आएगा, और हर एक कमेंट का रिप्लाई मिलेगा। जय हिंद साथियों।